पाकिस्तान में शदीद बारिशों के नतीजे में तबाहकुन सैलाबी सूरत हाल सैकड़ों जाने जाया हो चुकी हैं हजारों एकड़ ज़रिए अराजी पानी में डूब चुकी है और लाखों अफराद बेघर हो गए लेकिन इस कुदरती आफत के पीछे एक सियासी तूफान भी है रवा बरस अप्रैल में भारत ने पैंसठ साल पुराने सिंतासाह को दिया अब भारत का पानी भारत के हक में बहेगा ये एक ऐसा मुहिदा है जिसका शुमार दुनिया के तवील तरीन पानी के अश्तराक के में होता है पाकिस्तान के हिस्से के पानी के बहाव को रोकने की कोशिश भी की गई, तो पूरी कुत और ताकत से जवाब दिया जाएगा फोर्स और अब जब डैम्स भरे हुए हैं और पानी सरहदों के पार बह रहा है भारत की तरफ से पाकिस्तान को दिया जाने वाला खामोश फ्लड अलर्ट पाकिस्तान की ज्यादा मदद न कर सका क्योंकि लाखों पाकिस्तानी पानी के इस तनाज़े के बीच जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं एक ऐसी जंग जहां पानी सियासत का हथियार बन चुका है मैं हूं इरफान आफ्ताब और आज की एक्सप्लेनर वीडियो में हम जायजा लेते हैं सिंतास सिंतासाहे की तारीख और अब इसकी मअतली से मुंसलिक मुमकिन खतरा का दरिया सिंध का आगाज़ चीन में तिब्बत के बुलंद वबाला पहाड़ी ख़त्ते से होता है वहाँ से ये मुतनाज़ ख़त्ते कश्मीर में दाखिल होता है पहले भारत और फिर पाकिस्तान के जेर इंतजाम इलाकों में ये दरिया पाकिस्तान के मैदानों से बल खाता हुआ गुजरता है जहाँ इसे पाँच मावन दरियाओं का संग हासिल हो जाता है और ये तमाम पानी बिलाखिर एक साथ बहरा अरब में जागिरता है ये तमाम दरिया मिलकर दरियाए सिंध का निजाम बनाते हैं तो जब हम अपनी कहानी में दरियाए सिंध की बात करते हैं तो हमारा इशारा इसी दरियाई निजाम की तरफ होता है तो आप देख सकते हैं कि दरियाए सिंध का तमाम पानी भारत या भारतीय जेर इंतजाम इलाकों से होकर पाकिस्तान में दाखिल होता है और पाकिस्तान जो इस दरिया के बहाव के जेरी इलाके में वाक़ है इसके लिए दरियाए सिंध सब कुछ है पानी का सबसे बड़ा जरिया ये मुल्की नब्बे फीसद जरिए पैदावार को सहारा देता है और पाकिस्तान के तमाम पन बिजली के घरों को तवनाई फराम करता है। पाकिस्तान की तकरीबन पूरी आबादी दरिया सिंध के ताश में रहती है यकीनन भारत को भी दरियाए सिंध के पानी की जरूरत है ये पानी भारत के शुमाल मगरबी इलाकों में जरई जमीनों को सैराब करता है और आबी बिजली घरों को तोनाई फ्राहम करता है इसका एक और रूहानी पहलू भी है बहुत से भारतीय दरियाए सिंध को पाकिस्तानी जिंदगी और रूहानी तजदीद की अलामत के तौर पर मुकद्दस मानते हैं इसके किनारों तक यात्रा को एक मुकद्दस सफर تصور किया जाता है लेकिन भारत के इस रहनुमा के लिए ये दरिया सियासी अहमियत भी रखता है और इसकी एक बड़ी वजह दोनों मुमालिक के दरमियान कश्मीर पर जारी تنازعہ ہے बाईस अप्रैल दो हजार पच्चीस को भारत के पहलगाम हमले में छब्बीस एक को छोड़कर बाकी सब हिंदू मर्द सयाह थे भारत ने हमलावरों की पुष्पनाई का इल्जाम पाकिस्तान पर आयद किया और इस हमले को सरहद पार दहशत गर्दी करार दिया नई दहली माजी में इसी नोयत के दीगर वाक्यात के बारे में भी यही कहता रहा है पाकिस्तान ने इन इल्जाम की तरदीद की है लेकिन दोनों मुल्कों के माबेन हालात तेजी से बिगड़ गए भारत ने पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के मुबैना ढांचे को निशाना बनाया पाकिस्तान ने इसके जवाब में अपना फिजाई दिफाई निजाम फाल किया और हमले भी किए दोनों तरफ से चार रोज तक ड्रोन और मिसाइल हमले जारी रहे याद रखें कि इन ममालिक के पास दुनिया की सबसे बड़ी फौजें और जौहरी हथियार भी मौजूद है लेकिन भारत ने एक और कदम भी उठाया उसने दरिया सिंध के पानी के इस्तेमाल से मुतालिक पाकिस्तान के साथ किया गया एक अहम वादा भी भी मुअत्तल कर दिया वो भी फौरी तौर पर इसे इंडस वाटर ट्रीटी कहा जाता है और इस पर 1960 में दस्तखत किए गए थे इंडस वाटर ट्रिटी उन आखिरी चीजों में से एक थी जो कम अज कम देखने की हद तक ऐसी नजर आती थी कि भारत और पाकिस्तान इस पर तान जारी रख सकते हैं अमित रंजन जुनूबी एशिया में पानी के तनाजात के भारतीय माहिर हैं I that India has... मेरी राय में भारत ने पानी को सियासी रंग दे दिया है और वो इसे पाकिस्तान के खिलाफ सियासी एस... हरबे के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है तू... तू भारत ने हालिया झड़पों के दौरान तौर पर दरिया सिंध की शाखों पर कुछ बंद बांध दिए लेकिन अब तक वो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान का पानी रोकने में कामयाब नहीं हो सका लेकिन मुस्कबिल में पानी रोकने की धमकियों ने पाकिस्तान में शदीद गुस्सा और बेचैनी पैदा कर दी है और इसी के साथ ही सख्त रद्द भी सामने आया पाकिस्तान जैसे मुल्क का पानी बंद कर देना जिसकी आबादी का मुकम्मल इन आरोप है हमले से भी कहीं ज्यादा नुकसानदेह साबित होगा आयशा मलिक एक पाकिस्तानी वकील है जो मुसल्ह तनाज़ और मालियाती तब्दीली के अमूर में महारत रखती है मुमकिन है कि इस इकदाम को पाकिस्तान अपने वजूद की बका के लिए खतरा महसूस करेगा फिलहाल पहलगाम हमले के बाद शुरू होने वाली ताजा लड़ाई को जंगबंदी ने रोक रखा है लेकिन भारत अब भी दरिया सिंध के बहाव को रोकने की धमकी दे रहा है खास तौर पर सिंताली के बाद भारत का मत एकदम स्पष्ट है टेरर और एक साथ नहीं हो सकते ट और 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 ट्रेड एक साथ नहीं चल सकते और पानी और खून भी एक साथ नहीं बह सकता लेकिन इंडस वाटर्स का ये यह मुनफरदा वजूद में आया कैसे आए उस दौर में वापस चलते हैं जब भारत अभी भी बरतानवी नवबादियाती राज का हिस्सा था तब जो आज पाकिस्तान है वो भी भारत का हिस्सा था लिहाजा जब दरियाए सिंध भारत में दाखिल होता था तो इसे मजीद कोई बैन अवी सरहद अबूर नहीं करनी पड़ती थी लेकिन जब उन्नीस सौ सैंतालीस में बरतानवी हुरान रख्सत हुए तो उन्होंने जल्दबाजी में अपनी साबका कॉलोनी को मजहबी बुनियादों पर तकसीम कर दिया हिंदू अक्सरीती रतें भारत बन गईं मुस्लिम अक्सरीती रतें मगरबी और मशरकी पाकिस्तान बन गईं बाद में मशरी पाकिस्तान अलग होकर बंग्लादेश बन गया बहुत मुश्किल साबित हुई कश्मीर और दरिया सिंध कश्मीर के मामले पर भारत और पाकिस्तान जंगों पर उतर आए ये खिता आज तक मुतनाज ही है दरियाए सिंध के हवाले से भी भारत और पाकिस्तान के माबेन पानी के हकूब पर तनाजा ही रहा

बिलाखिर उन्नीसौ साठ में दोनों वालिक ने ममालिकासदे पर दस्तखत कर दिए उन्होंने इस मददे में इतफाक़ किया कि वो खैर सकाली और दोस्ती के जज्बे के तहत दरियाए सिंध पर तान करेंगे इस मददे के तहत तीन मशरकी दरियाओं का पानी भारत को दिया गया जबकि तीन बड़े मगरबी दरियाओं का पानी पाकिस्तान के हिस्से में आया मजमू तौर पर दरियाए सिंध के पानी का अस्सी फीसद पाकिस्तान को अलॉट किया गया

ये मुआदा छह दिहाइयों और भारत व पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर समेत दीगर तनाजात पर जंगों के बावजूद कायम रहा तो फिर ऐसा क्या बदला की अब दरियाए सिंध इस तनाजे का हिस्सा बन चुका है आइए वापस चलते हैं भारतीय वजी अजम नरेंद्र मोदी की तरफ उन्होंने पहली बार 2016 में पाकिस्तान का पानी बंद करने की धमकी दी थी ये उस वक्त हुआ था जब भारत के इंतजाम कश्मीर में फौजियों पर हमला किया गया जिसका इल्जाम भारत ने पाकिस्तान पर आयद किया पिछली हुकूमतों ने कभी पानी के मसले को सिक्योरिटी के मसले से नहीं जोड़ा था मोदी के दौरे हुकूमत में भारत और पाकिस्तान के तल्क मजीद कशीदा हो गए उधर पाकिस्तान ने चीन से अपनी में नुमा इजाफा किया पाकिस्तान और चीन सियासी तौर पर एक दूसरे के करीब हैं। चीन पाकिस्तान में बहने वाले सिंध के तवनाई के हिस्से पर में बड़े पैमाने पर सरमाकारी कर रहा है भारत इस दोस्ती से सख्त नाखुश है क्योंकि वो इसे अपने इलाकाई असर रसूख के लिए एक चैलेंज के तौर पर देखता है लेकिन इस सारे मामले में सियासत से बढ़कर भी कुछ बदल रहा है मौसमियात का निजाम मैं जिस हीट से इस वक्त गुजर रही हूँ वो इस मौसमियाती तब्दीलियों की बड़ी अलामत में से एक है शायद मुस्तकबिल में ये दर्जा हरारत रहाइश के लिए नाकबले बर्दाश्त हो जाए फ्यूचर तब्दीली का असर दरिया सिंह पर भी पड़ रहा है ये बारिश के मामूल को बिगाड़ रही है और अब बारिशें बहुत ज्यादा हो रही है जिससे सैलाब आते हैं और फसलें तबाह हो जाती है फिर भी खुश साली भी आम है माहौलियाती तब्दीली का असर आबादी में इजाफा पानी की बढ़ती हुई जरूरियात और बहुत से ममालिका शफाफ तो की तरफ रुझान तो सबको ज्यादा से ज्यादा पानी की जरूरत है इसी वजह से भारत पाकिस्तान से इस माहे पर दोबारा बातचीत करने का मुतालबा कर रहा है पाकिस्तान माजी में किसी भी तरह की नई बातचीत ऐसी बचता रहा है क्योंकि उसे पानी के नुकसान का खदशा है तो फिर सवाल ये है की क्या भारत वाकई दरिया सिंध का पानी बंद कर सकता है फिलहाल नहीं भारत को बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है जो फिलहाल उसके पास नहीं है तो इसमें वक्त लगेगा ये अमल एक दिहाई या इससे भी ज्यादा वक्त ले सकता है इंडस पर पहले ही मुतद हाइड्रोजन पावर प्लांट्स और बंद बनाए जा चुके हैं लेकिन इंडस वाटर सिटी ने इनमें पानी जखीरा करने की गुंजाइश पर सख्त पाबंदियां आयद की हैं और दोनों फरीकैन ने भी एक दूसरे के मंसूबों पर इंडस कमीशन की मीटिंग्स में मुस्तकिल नजरें रखी हैं जैसा कि यहाँ 2017 में हुआ था अब मुहदे की मौतली के बाद भारत ने अपने कुछ डैम से पानी का अखराज बंद कर दिया है जैसे कि बगलिहाट डैम से लेकिन जब ये डैम बंद होता है तो इसके पीछे मौजूद पानी का छोटा सा जखीरा तेजी से भर जाता है इसलिए चंद दिन बाद इसे दोबारा खोलना पड़ता है ताकि गुंजाइश से जायद पानी खारिज किया जा सके तो फिर दरिया सिंध का अगला सफ़र क्या होगा पाकिस्तान चाहता है की बेमामी सालसी के जरिए भारत को इस मुहदे की पासदारी आरोप मजबूर किया जाए so think... मेरे ख्याल में तान के बढ़ाने के लिए बेहतरीन तरीका की लेकिन इस पानी का वाखज मुल्क होने के नाते भारत जानता है की इस मामले में उसकी पोजीशन मजबूत है मुझे नहीं लगता की भारत किसी मुल्क की सालसी कबूल करेगा इसलिए ये पाकिस्तान के लिए मजदूर बड़ा मसला बन जाएगा लेकिन पानी के मामले पर हमारी जीत उनकी शिकस्त का खेल भारत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है अगरचे भारत को दरियाए सिंध के मामले में पाकिस्तान पर बढ़तरी हासिल है लेकिन भारत की पोजीशन एक और अहम दरिया पर कमज़ोर है दरियाए ब्रह्मपुत्रा पर भारत जेरी इलाके में वाक़ है जबकि इस दरिया का बालाई हिस्सा पाकिस्तान के करीबी इतिहादी चीन के कंट्रोल में है चीन ने पहले ही इस दरिया आरोप दुनिया के सबसे बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम की तमीर शुरू कर रखी है वो भी दरिया के भारत में दाखिल होने के मकाम से बिल्कुल पहले वसाइल की कमी और मौसमिया तब्दीलियों के तहत मुस्तबिल में इन मामला पर शायद जंगे होंगी भारत और पाकिस्तान ने सूरत हाल को अपनी बका के लिए खतरा समझेंगे दरिया सिंध के मुहिदे के जरिए दोनों ममालिक ने दुनिया को दिखाया कि पानी के मामले पर ताउन कैसे किया जा सकता है चाहे बाकी तमाम रास्ते नाकाम ही क्यों न हो जाए लेकिन इस मुहदे में रखी गई नेक नीयती की रूह अब मध्यम पड़ चुकी है लेकिन दरिया सिंध इन पर इिसार करने वाले लाखों इंसानों के लिए इस रूह का फौरी तौर पर दोबारा जिंदा किया जाना इंतहाई ज़रूरी है आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आप ऐसे मौजूद पर दीगर वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अपनी राय से हमें आगाह करें कि ये वीडियो आपको कैसी लगी अब मुझे इरफान आफ्ताब और हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी